नकल्स को क्रैक करने से अर्थराइटिस हो जाता है, कैंसर हो जाए, आपकी फिंगर्स लंबी हो जाए, आपके बाल झड़ जाए और आपकी भूख मिट जाएगी, लिबिडो गिर जाएगी और डिक टूट जाएगी। यप, नन ऑफ दैट इज ट्रू। हमारे जॉइंट्स के बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है जहां पर गैस इंट्रैप हो जाती है। सो वंस यू डिसाइड टू क्रैक योर नकल्स, वो गैस साइनोवियल जॉइंट से रिलीज हो जाती है एंड दैट इज वेयर द पॉपिंग साउंड कम्स फ्रॉम। आपके जॉइंट्स रो नहीं रहे हैं, कोई आपको डिजीज नहीं हो रहा है, इट्स जस्ट अ फकिंग मिथ, सो क्रैक अवे।